मोटे आंखें वाले कबूतर, पहले फल को मैंने देखा है, इसलिए फल तो मैं ही खाऊंगी। नहीं नहीं गौरी, मैंने देखा है, सबसे पहले मैं इस फल के पास आया हूँ, इसलिए ये फल मेरा है। चल झूठा कबूतर कहीं का, तेरा इतना हिम्मत कि मेरे फल को तू खाए। हाँ हाँ गौरी, तू हर बार ऐसे ही झूठी लड़ाई करके जीत जाती हो, लेकिन मैं इस बार तुम्हें भी फल खाने नहीं दूंगा, फल तो मैं ही खाऊंगा। अच्छा कबूतर, तेरी इतनी हिम्मत, तू मेरे से जम्मन लड़ाता है। रुक, मैं तुझे अभी बताती हूँ। फिर दोनों में बहुत ही भयंकर लड़ाई हो जाती है। तभी टूनी चिड़िया आती है। गौरी बहन, कबूतर भाई, आप दोनों क्यों लड़ रहे हैं? छोड़ो, आप एक दूसरे को छोड़ो। बहुत मुश्किल से टूनी चिड़िया उन दोनों को झगड़ा छुड़ाती है। कबूतर, तूने मेरे सर फोड़ दिए, मैं तो तुझे जान से मार